आप लोगों ने बांग्ला और हिंदी में सुना, ये अंग्रेजी में बोलने से बात होगी। देखिए हम हमरा जब आसछिलाम तखन बृष्टि आरम्भ हो गए छिल। हम लोगों ने गुरुवर्ग से प्रार्थना किया, हे गुरुवर्ग ऐसे हम परिक्रमा कैसे चलेगी, ये स्थान क्या है? अभिन्न गोवर्धन, इंद्र ने देखा एक बार गोवर्धन में बारी वर्षा करके मेरा कई लोग जैसे जैसे कर दिया, फिर इधर भी बारिश करेंगे तो ये तो अभिन्न गोवर्धन ये भी मैं छोड़ेंगे नहीं। इंद्र चुपचाप डिस्टर्ब हो गए और दिनों मन इसमें हास्य कर रहे हैं। Then when Gurudev came, Gurudev will come on apathy.
purchased 50 tickets, 3-4 tickets, and on the way back 6 tickets. We did. And I've never been in Siddhabari Gaudiya Math. When I arrived, keeping betting, I ran to Guru Maharaj and being pranam. And Gurudev sitting outside of Guru Maharaj's room on the chair. Guru Maharaj knows very well that Nobi will not go one step out of court without Srila Narayan Maharaj. So Guru Maharaj understood that Srila Gurudev has come. Guru Maharaj telling Nobin Baba, our betting come in now. Arrange my betting. Otherwise police officer has come, he handcuffed me and dragged me in front of everyone, better to surrender. Gurudev sitting outside, smiling. When I came, then Gurudev entered there. What confidential discussion going on between disciple and Guru? And Guru Maharaj told, I told Nobin this thing. Then Guru Maharaj and Gurudev, what we came, then we was in Singhania's guest house. That time, my Guru Maharaj predicted to Gurudev, one great service is waiting for you. Gurudev told, I am cardio patient. What service I can do? You are here, so Nibitanda Sariva is here. Why Guru Maharaj told, no. Only this service by you, no one else. But what is service? My Guru Maharaj told, I will not tell you, time will tell. When Gurudev went to Western world for preaching, why did you get great success in America? We are in California Bazaar. Then I told Gurudev, you remember what Guru Maharaj told 4 years before? What? Then I remind Gurudev began to weep, stop his breakfast and write letter fast. This happened. Look, this is this to discovery of Param Gurudev. And how Param Gurudev served Prabhupada? Day after tomorrow we go to Gautam and Nisinopalli. What is the bhajan duty of and samadhi of Srila Bhaktivinoda Thakur? It was under custody of Lalita Prasad, who was brother of Prabhupada Saraswati Thakur. One day, Prabhupada told, no one is here who can take the charge of service of Bhaktivinoda Thakur. Param Gurudev told Prabhupada, when desire came in your mind is done already, only formality will take place. What happened? Param Gurudev was son of a landlord. He know how to deal the matter. He hired some people who can be expert into playing stick. That are so expert, even someone shoot by a bow and arrow, they will not touch by that stick. They move such a fast and such a way. And Param Gurudev told them, you go ahead and you tell Lalita, we keep beat Lalita Prasad, I will beat, but no, I am more expert, I will do. He has to run away from here, but don't beat, only make him scared. So they got and Param Gurudev coming with some brahmacharis. And when they are moving their stick and going beat Lalita Prasad, but no, I am more expert, I'll do that. What happened? Seeing their activity, Lalita Prasad through back door ran away from there. When Param Gurudev came, all that one he got walk over. And he established some brahmacharis for the everyday activity. After that, Param Gurudev came and did pranam to Prabhupada. Vinod, what happened? Prabhupada, what your desire was there, so everything done. And Prabhupada became very happy. If Param Gurudev supposed not to appear in this world, that Bhakti Vinod Thakur, Samadhi and Bhajan Kuti Sakri is not supposed to be under guidance of Gaudiya Math. So many things of Param Gurudev. I am finishing here and I am requesting Sridhar Maharaj to speak something. Glory of Param Gurudev. Again, I am requesting you, be careful for pickpocketed mobile, valuable passport, everything. After I spoke about Tigger Sabdhan Thakur, Jet Kotor Sabdhan Bahenge. बोला हरे कृष्णा हरे कृष्णा।
Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. हम लोग गुरु वैष्णव के अनुगत में संकल्प करने के लिए अभी जिस मंदिर में उपस्थित हुए हैं, ये मंदिर का नाम श्री देवानंद भोजन है। प्रभुपाद के बाद में हमारे श्रीला भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज यहीं पर आकर के सर्वप्रथम उन्होंने ये मंदिर को उन्होंने स्थापन किया है। बोले उन्होंने क्यों ये मंदिर को स्थापन किया? बोले कारण ये महाप्रभु का जो भविष्यवाणी था, पृथ्वी पे आचे जात नगरा दिदा सर्वत्र प्रचार है वरना, एक दिन ऐसे आएगा संपूर्ण विश्व में गली गली में शहर शहर में सबके साथ भक्तिविनोद ठाकुर का भी भविष्यवाणी है, गोरे और काले ये दोनों मिलकर के रिताई गौर ब्रह्मानंद यदि ये महाप्रभु का भविष्यवाणी था। सुखी भैया लोग हमारे गाय कृति सुखी होकर के लोग मेरे गुणगान करेंगे। अभी उसी धारा को कंटिन्यू चलाने के लिए हमारे श्री भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज यहीं पर आकर के सर्वप्रथम उन्होंने ये गौड़ीय वेदांत समिति को स्थापन किया। बल्कि ये गौड़ीय वेदांत समिति स्थापन क्यों किया, कारण क्या है? कारण है ये बहुत बड़े फिलोसोफर थे, बड़े बड़े वकील लोग भी इनसे परामर्श लिया करते थे, बड़े बुद्धिमान थे ये। इसलिए उन्होंने इनकी सारी जितने जो मंदिर जो ठाकुर सब कुछ उनको मतलब फिलोसफी डाले है। इसलिए महाप्रभु जगत में आए थे क्यों? बोले आने का कारण है अनर्पित चरी चिरात करुणयाव तिरुनकलौ समर्पित उन्नत उज्ज्वल रसांग सभक्ति श्री। महाप्रभु का जगत में आने का एक ही कारण है, वो राधा रानी की जो निकुंज सेवा को वो प्रदान करने के लिए महाप्रभु जगत में आए। इसलिए जिसको प्रेमानंद ठाकुर कहते हैं, हे मन गौरंग बिना नाहियार हे नवतार अबे की ओए ज्यादा परिश्रम करने का जरूरत नहीं, केवल थोड़ी सी हाथ में ताली बजाते हुए हरे कृष्णा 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 हरे राम हरे राम राम राम, केवल उसी प्रेम करने के लिए आए। इसलिए श्री भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज इनका नाम भी भक्ति प्रज्ञान, केवल भक्ति नहीं भक्ति का प्रज्ञान। प्रज्ञान का मतलब क्या होता है? प्रतिष्ठ रूप में ज्ञान है, और प्रतिष्ठ रूप में ज्ञान है क्या चीज? जिसको भागवत में कहते हैं ज्ञानम में परम गुह्यम जत विज्ञान समन्वितम स रहस्यं तदगंच गृहाणम गलितम मया। इसलिए भगवान ने ब्रह्मा को केवल ज्ञान नहीं प्रदान नहीं किया और विज्ञान प्रदान किया। इसलिए विश्वनाथ ठाकुर कहते भाई ज्ञान का जब केवल कृष्ण भक्ति करो, बोले विज्ञान क्या है? बोले राधा कृष्ण की जो जुगल उपासना करो। बोले रहस्य क्या है? रहस्य वह है जब तक राधा कृष्ण का भक्ति दूसरे संप्रदाय का लोग भी करते हैं, हम भी राधा कृष्ण को भक्ति करते हैं, लेकिन हमारी जो राधा कृष्ण का भक्ति वो साधारण भक्ति प्रेम माला गांधी दिलस सभा करे महाप्रभु का अनुगत्य में। अगर ये हरे कृष्ण महामंत्र को जप करोगे आपको गोलोक वृंदावन में एक साथ में गोलोक वृंदावन में और श्रीमद महाप्रभु में एक साथ में दो प्रकृष्ट में आपकी सेवा की अधिकार की प्राप्त होगा। इसलिए इनका नाम भक्ति प्रज्ञान है। इसलिए उन्होंने समिति का नाम क्या रखा? बोले गौड़ीय वेदांत समिति। सन्यासी का नाम क्या?
భక్తి వేదాంత తీరథ మహారాజ్, భక్తి వేదాంత ధన్ మహారాజ్, భక్తి వేదాంత శ్రీ మాధవ మహారాజ్ సిద్ధ సబ్ భక్తి వేదాంత వేదాంత నామ దే దియా మనే. बोले वेदांत नाम मैंने क्यों दिया है? बोले कारण है वेद का अंत, मतलब वेद का जो सार है. बोले भैया वेद का सार क्या है? बोले निगम बल प्रतरु बलितम फलम सुख मुखात अमृत द्रव संतम. इसलिए कहते हैं भागवत क्या, बोले वेद रूपी कल्प प्रख्यता ही परिपक्व फल श्री भागवत है. गुरुदेव कहते भाई भागवत का सार क्या है? बोले दशम स्कंद. बोले दशम स्कंद का सार क्या? बोले श्री जी श्री रास पंचाध्याय. बोले रास पंचाध्याय में सार क्या है? बोले रास पंचाध्याय में सार है, इसलिए जिस समय श्री कृष्ण से राधा रानी को लेकर के चले गए, यहाँ पर ब्रज गोपियां ढूंढ रही हैं, ढूंढते ढूंढते जब उन्होंने कृष्ण की दोनों चरणों के बीच में जब उन्होंने एक छोटी सी चरण चिन्ह को दर्शन किया, जो राधा रानी का जो पखिया गोपियां थी, बोले भैया अनाराधितम भगवान हरीश्वर, यही गोपी ही सर्वतम रूप में वो श्याम सुंदर की सेवा थी. इसलिए यहाँ पर सबके सब गोपियां थी. विश्वनाथ चक्र ठाकुर कहते हैं लेकिन कृष्ण लेकर गए तो लेकर गए किसी को? श्री श्री किशोर जी को. इसलिए कहते हैं जैसे दोनों पक्ष में युद्ध हो, अगर जो विजय प्राप्त करता है वो संख बताता है. कहते जो श्लोक है श्री सुखदेव गोस्वामी का संख निराध है. बोले भागवत का जो सार क्या है? बोले श्री किशोरी जू श्री राधा रानी. बोले श्रीमती राधा रानी की, वही राधा प्रेम को देने के लिए उद्धव कहते थे. इन्होंने श्री भक्ति वेदांत श्री गौड़ीय वेदांत समिति को उन्होंने स्थापन किया और उन्होंने जो ठाकुर जी को स्थापन किया थे वो तीनों ही सफेद सफेद. इसलिए किसी ने कहा अरे ये भक्ति प्रज्ञान के सब गोस्वामी महाराज ये सफेद ठाकुर को कम पैसा मिलता है और जो काले कृष्ण ज्यादा पैसा मिलता है, इसलिए उन्होंने सब मंदिर में सफेद. इसलिए उन्होंने कि विनोद बिहारी गौड़ीय तत्वाष्टक उन्होंने लिखा पूरा का पूरा. और इसी श्लोक को हमारे श्री भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज अद्भुत रूप में व्याख्या किया. बोले नहीं ये सब के सब एक उज्ज्वल रस में महाप्रभु जगत में आए. आने का कारण क्या था? आने का कारण उन्होंने यही था कलयुग में राधा भाव दूति सुबलितम राधा कृष्ण प्रणय विप्रीत शक्ति अस्मात देहात्मना भूमिपुरा देह भेदव गतौ चैतन्याख प्रकट मधुना तद्वयम चैकमाप्तम राधा भाव दूति सुबलितम नवमी कृष्ण स्वरूपम. कृष्ण को जगत में आने का यही कारण है, केवल राधा रानी के प्रेम को भाव को उनकी दिव्य भाव का आस्वादन करने के लिए ही कलयुग में कृष्ण स्वयं से महाप्रभु रूप में आए. इसलिए इसमें महिमा किस केवल राधा रानी की, बल्कि महाप्रभु ये भी एक राधा रानी का जो गौर अंग है, जो तप्त कांचन गौरांगी, जो उज्ज्वल उन्नत उज्ज्वल जो रस है जो राधा रानी का अंग में महाप्रभु विवाहित हो और उसी भाव में ही राधा चिंता निवेशन रस कांत विलजिता. कृष्ण चंद्र से राधा रानी के चिंतन करते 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 उन्होंने पूरा गौर रूप, इसलिए वर्णना करते तीनों का रूप अलग नहीं तीन केवल श्री राधा रानी के भाव में विभाजित है. इसलिए इनका जो फिलोसफी अद्भुत, यही पर कभी भक्ति प्रज्ञान के सब गोस्वामी महाराज बैठे हुए थे, इनके पास में सारे ब्रह्मचारी ब्रह्म महाराज लोग बैठे हुए थे. किसी ने आकर के बोले भक्ति प्रज्ञान के सब गोस्वामी महाराज को यहाँ पर इतने सारे खाली जगह पड़ा हुआ फूल क्यों नहीं लगाते? बोले तो फूल तो बैठे हैं, सबसे फूल है. बोले तो फूल है. बोले क्या फूल है? बोले ये फूल का सौरभ सौसर्य सौगंध कहाँ तक जाएगा? दो दिन बाद में मुरझा जाती है. लेकिन यहाँ पर जो बैठे हुए ना सब भक्त लोग, इनको हम विद्या दे रहे हैं, इनको हम भक्ति की शिक्षा दे रहा हूँ. ये फूल का सौरभ केवल भारत में नहीं सचमुच से वहां पर कौन थे? अभी माधव महाराज बोल रहे थे ना, उसमें हमारे भक्ति वेदांत से नारायण गोस्वामी महाराज थे वहां पर. इसलिए मानो उनको उपलक्ष्य करके बोले यहाँ पर जो फूल है ना इसकी सौरभ केवल भारत में नहीं, इसकी सौरभ है संपूर्ण विश्व में. इसकी सौरभ सौसर्य सौगंध संपूर्ण विश्व में फैलेगा और उसी सौरभ में आकृष्ट होकर के कितने ज्यादा भौड़ आकर के वर्ष को आस्वादन करेंगे. कहते वो कौन थे? हमारे श्रील भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज उसमें बैठे हुए थे.
इसलिए यहाँ पर बहुत सारी कथाएं हैं। ये जो मंदिर मैंने बनाया ये बहुत बड़ा फिलोसफी काल है। गुरुदेव कहते थे जो जिस गेट में घुसे हो उसका नाम नारायणी तो नारायणी तोरण है। बोले क्यों मैंने नारायणी तोरण लिखे? बोले प्रभुपाद का सेवक है। मतलब है जब तक कोई जीव गुरुदेव की अनुगत नहीं करे, गुरुदेव की सेवा नहीं करता है, वो कभी भी भक्ति राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता है। फिर परमार्थ खंड रखे जहाँ पर पत्रिका छपता है, और यहाँ पर वैकुंठ वार्ता वैकुंठ वल्लभ वृंदावन की जो वार्ता जहाँ पर छपता है, यहाँ जो नाट मंदिर है इसका बोले नित्यम भागवत सदा कीर्तन मंदिर रखे, और वहां पर सेवा खंड, लेकिन उन्होंने और रखे गोवर्धन खंड जहाँ पर तैयार रहते हैं, लेकिन उन्होंने अद्भुत चीज रखे ज्ञान खंड। ज्ञान खंड कहाँ पर? बोले उन्होंने जहाँ पर पायखाना करते हैं लोग उनका नाम रखे ज्ञान खंड। इसके मतलब है उन्होंने जो भक्ति जगत में है छोड़ करके जो ज्ञान मार्ग में जाते हैं, वो ज्ञान जो ब्रह्म ज्ञान है, जीव जो निराकार निर्विशेष निर्लिप्त वो ब्रह्म ज्योति में जो लीन होना चाहते हैं, उनको उन्होंने ज्ञान खंड रखा। पायखाना को उन्होंने ज्ञान रख दिया, मतलब उन्होंने ज्ञान को उन्होंने थुत्कार दिए उन्होंने। इसलिए उन्होंने मायावाद खंडन उन्होंने एक अद्भुत उन्होंने ग्रंथ लिखे, जरूर उस ग्रंथों को पढ़ना। इसलिए उन्होंने जो मंदिर बनाया जो निकलने का जो गेट है इसका नाम मदन मोहन गेट। बल्कि अगर गुरु जी की सेवा अगर करोगे तो एक दिन तासाम अभिन्न तसौरी स्मयमान मुखम भुज पीताम्बर धर सर्ग साक्षात हनुमत मनमत। अगर गुरु जी के अनुगत में सेवा करोगे तो एक दिन तो भगवान के दिव्य रास में राधा रानी के अनुगत में दिव्य रास में ही प्रवेश करोगे। इसलिए उन्होंने जो मंदिर बनाया ना अद्भुत रूप में ये मंदिर बनाया। इसलिए हम लोग यहाँ पर आए हैं गुरु वैष्णव के अनुगत में, हमारे भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज हमारे गुरुदेव हम सबको अगर आशीर्वाद करें, जो चीज को देने के लिए आए थे अगर उसका एक छीटा पौधे को अगर हम जीवन में आस्वादन कर पाए तो हमारा जीवन धन्य हो जाए। वांछा गुरु प्रवेश कर विश्वास मई का पिता का।